आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी तेज जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में ओडिशा रे अत्यधिक मात्रा वर्षार संभावना रही तेज 13 तारिख जाए प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा होगी जमापड़ी। यह वर्षा आज राज्य में 8 जिला को येलो वार्निंग जारी कर जलवायु केन्द्र तेज ओडिशा रे केउ सब 8टी जिला वार्निंग जारी होती केउ जिले में केते प्रतिशत वर्षार संभावना रही ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। तेज लेट न कर चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तेज वर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में वर्तमान एक घूर्णिबलय सक्रिय रही यार प्रभाव में राज्य में विभिन्न स्थान में काम भाँ वर्षा होउछि। घूर्णिबलयटी दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल उपर सक्रिय रही दक्षिण ओडिशा रे वर्षार प्रभाव अधिक रही। अन्यपटे यह घूर्णिबलय प्रभाव में आसंता 13 तारिख जाए प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा हेबो एवं 13 तारिख में गोटे लघुचाप जो पुणी वर्षा बढ़ी पारे बोली आशंका करा जायछि। वर्षा स्थिति को नहीं पाणीपाग केन्द्र पक्षर निर्देशक मनोरमा महांती कहते जे दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल उपर सक्रिय रही एक घूर्णिबलय यार प्रभाव में आसंता 13 तारिख जाए राज्य में अनेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होगा नहीं संभावना रही। यह प्रभाव में उत्तर और दक्षिण ओडिशा रे अनेक स्थान में प्रबल अति प्रबल मात्रा होगा से वर्षा होगा से कहते। सेपटे आज राज्य में 8टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षा मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा गजपति गंजाम केन्दुझर और सुंदरगढ़ एपरी 8टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर जलवायु केन्द्र पक्षर वर्षा समय 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन होगा नहीं संभावना रही। सेपटे आसंता काली राज्य में मालकानगिरी और कोरापुट जिला को कमला चेतावनी दी जाए जिला मान प्रबल अति प्रबल मात्रा वर्षार संभावना को नहीं परिस्थिति खराब होगा थिला बेले पाग उपर नजर रखा यह अनुजाई सुरक्षित स्थान को जीवा प्रस्तुत होगा लोक मानक परामर्श दी जाए। अन्यपटे गत 24 घंटा मध्य राज्य में अनेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होगा नहीं संभावना रही। अन्यपटे अत्यंत प्रबल और अति प्रबल मात्रा वर्षार संभावना को नहीं जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग आपने अलर्ट रुहतु। तेज आपण जिलूर आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में वर्षार परिमाण केवल रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेज यह आज मुख्य खबर जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छा प्रथम थर पर आम चैनल आप वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।